रिंग टून पर तिलावत या नात लगा सकते हैं? तहजीब अनवर, क्या मोबाइल की टून पर तिलावत या नात लगा सकते हैं? तिलावत तो बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि वो उसको तिलावत को जो है ना एक महज अपने आप को बेदार करने के लिए, उसमें तिलावत सुनना मकसद नहीं होता, आयत कंप्लीट भी नहीं होती, उसको फ़ौरन बंद कर दिया जाता है, बेअदबी है। नात की भी बेअदबी है ये। तो तिलावत का मामला चूँकि ज़्यादा हसास है, इसलिए उसको तो बिल्कुल ठीक नहीं है। नात लगाना भी मेरा ख्याल यही है कि नात की एक किस्म की इसमें तौहीन है। नात जब हो तो अदब तमीज़ के साथ बैठ के सुना जाए उसको। ये क्या रिंग टून में बार बार वही नात आती है, फिर उसको बंद कर देते हैं लोग, वो बस ये तवज्जो दिलाने के लिए कि किसी का फ़ोन आ रहा है। तो फ़ोन आने के लिए कोई भी टून लगा दें, नात और तिलावत का सहारा क्यों लेते हैं?